दहशत गर्दी बंद करो, दहशत गर्दी बंद करो, बेगुनाहों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, मासूमों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, मासूमों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, सयाहों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, कश्मीरियत जिंदाबाद, कश्मीरियत जिंदाबाद, कश्मीरियत जिंदाबाद, कश्मीर से आवाज आई हिंदू मुस्लिम भाई भाई, कश्मीर से आवाज आई हिंदू मुस्लिम भाई भाई, कश्मीर से आवाज आई हिंदू मुस्लिम भाई भाई, हिंदुस्तान से आवाज आई हिंदू मुस्लिम भाई भाई, घर घर से आवाज आई हिंदू मुस्लिम भाई भाई, आपस में है भाई भाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, बेगुनाहों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, बेगुनाहों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो। कभी नहीं भूलेंगे इस बात की खिलाफ हम चाहे हम तो इस चीज़ की पुरजोर मजम्मत करते हैं। सिर्फ हम ही नहीं करते हैं बल्कि जिस मज़हब के साथ हम ताल्लुक़ रखते हैं इस्लाम के साथ, इस्लाम तो हर वक्त इस बर्बरियत की मजम्मत करता रहा है और आइंदा भी करता रहेगा, क्योंकि इस्लाम की तालीमात ही यही है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें यही सिखाया है कि जुल्म के साथ, यानी जहाँ जुल्म हो रहा हो तो उसकी मजम्मत होनी चाहिए, और हम भी इसकी मजम्मत करते हैं। दीन इस्लाम में कहीं लिखा है कि बेगुनाहों का कत्ल नहीं, ऐसा तो है ही नहीं। आप अभी नमाज पढ़ के आए हैं, ऐसा तो है ही नहीं। आप बेगुनाहों का कैसे हम कत्ल आप कर मानते सकते हैं कि पूरी आलमियत, पूरी इंसानियत का कत्ल हुआ है? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। हम तो इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। इस्लाम तो तहफ़्फ़ुज़ देता है जानवरों का, अब तो इंसान की बात ही नहीं। जब इस्लाम जानवरों की तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है, इस्लाम क्या कहते दरिंदों की तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है, आम जानवरों की जिनको हम पालते ही नहीं उनकी तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है। इस्लाम तो दरख्तों की तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहा है, तो अब इंसान की तहफ़्फ़ुज़ की बात, ये तो इंसान की अक्ल से क्या कहते हैं ख़िलाफ़ है। असल बात मैं आपको बताता हूँ, जो परसों वाक़ा हुआ यहाँ पे पहलगाम में, ये हमारे लिए एक बहुत ही दुखद खबर थी। उस वक्त जब ऐसा वाक़ा हुआ, ये जो बेगुनाह वहाँ पे बेचारे हमारे जो सयाह मेहमान आए थे, उनके खिलाफ़ ऐसा हुआ है। हम उस बात पर बिल्कुल आप दीदा है, आप दीदा वो आप कोई भी आप जहाँ आप मुशाहिदा कीजिए, मेरे ख्याल से कश्मीर में किसी ने भी उस वक्त खाना भी नहीं खाया होगा। हर आँख नम थी, हर दिल रो रहा था, हर आँख रो रही थी। आपको पता ही है हमारी रिवायत क्या रही है। हम उस बात की कंडमनेशन करते हैं जो यहाँ पे हुआ है परसों, और साथ साथ में ही हम बिल्कुल उनके गमों में बिल्कुल शरीक है। जो भी यहाँ पे थे, चाहे मुस्लिम थे, गैर मुस्लिम थे, यहाँ पे मुसलमान भी मर गए, गैर मुस्लिम भी मर गए, हिंदू भाई भी मर गए हमारे, लेकिन हमारा जो है दिल है इतना रोया है, आप खून के आंसू रोए हैं, मत पूछा ही नहीं आप। लेकिन उसके साथ साथ मतलब उसके बाद में जो हालात हुए हैं, हम चाहते हैं कि जो कसूरवार उनको सज़ा दी जाए, लेकिन इस वक्त जो मामला बाहर हो रहा है हमारे बच्चों के साथ, हमारे भाइयों के साथ, हमारी बहनों के साथ, वो भी काबिल मज़म्मत है। हम उसकी भी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, और हुकूमत वक्त से, हुकूमत हिंद से और हुकूमत जम्मू कश्मीर से हम मुतालबा कर रहे हैं कि उनकी भी मेहरबानी करके उनके खिलाफ भी वैसी कार्रवाई की जाए जैसे आप इन दहशत गर्दों के खिलाफ करेंगे, वैसे ही उनके खिलाफ शरपसंद के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, जो हमारे बच्चों को वहाँ पे तंग कर रहे हैं, बदअमनी फैला रहे हैं, उनको सता रहे हैं, उनको पीटते हैं, मारते हैं, जो बदअमनी उनको धमकियाँ देते हैं। मेहरबानी करके हमारी गुजारिश है होम मिनिस्टर साहब से, हमारी गुजारिश है प्राइम मिनिस्टर साहब से भी, उन मेहरबानी करके इस बात को संजीदगी से ले, और हम यहाँ पे अमन अमान और भाईचारे का दर्ज देते हैं। हमने आज वहाँ पे अनंतनाग के जो मेन टाउन में हमने यहाँ पे आज ये जुलूस निकाला है, इस बात का सबूत है कि हम नहीं चाहते हैं, कि हम अमन चाहते हैं। दहशत गर्दी बंद करो, दहशत गर्दी बंद करो, बेगुनाहों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, मासूमों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो, मासूमों का कत्ले आम बंद करो, बंद करो।